नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका खेतीबागवानी.com में। दोस्तों, आज हम आपको बता रहे कि ऐसा क्या किया जाए जिससे कि आने वाले दिनों में किसान अपनी आमदनी बढ़ाने के साथ ही मौसम की मार और मंडी के कम दाम मिलने के हाहाकार को बहुत हद तक कम कर सकता है। चलिए तो जानते हैं कैसे दोस्तों हम मुर्गी पालन शुरू कर अच्छी खासी आमदनी कर सकते हैं। इसके साथ ही अब सरकार जल्द ही निःशुल्क 10 मुर्गियां देकर मुर्गी पालन को बढ़ावा देने के बारे में सोच रही है। दोस्तों, हम आपको बता दें पोल्ट्री बिजनेस कैसे शुरू करना है और इसे शुरू करने के लिए आप नाबार्ड से किस प्रकार मदद ले सकते हैं। आपको बता दें, पोल्ट्री बिजनेस 2 तरह का होता है, अंडों का बिजनेस और चिकन का। यदि आप अंडे का बिजनेस करना चाहते हैं तो आपको ले मुर्गियां पालनी होगी, और आप चिकन का बिजनेस करना चाहते हैं तो आपको ब्रायलर मुर्गियां पालनी होंगी। कितने में शुरू होगा यह बिजनेस? नेशनल बैंक फॉर एग्रीकल्चर एंड रूरल डेवलपमेंट नाबार्ड द्वारा तैयार किए गए मॉडल प्रोजेक्ट्स के मुताबिक यदि आप पोल्ट्री ब्रायलर फार्मिंग करना चाहते हैं और कम से कम 10,000 मुर्गियों से बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो आपको 4 सेकंड 5 लाख रुपए का इंतजाम करना होगा, जबकि बैंक आपको लगभग 75% यानी कि 27 लाख रुपए तक का लोन मिल जाएगा। यदि आप 10,000 मुर्गियों से पोल्ट्री लेयर फार्मिंग करना चाहते हैं तो आपको 10 सेकंड 12 लाख रुपए का इंतजाम करना होगा, और बैंक आपको 40 से 42 लाख रुपए तक का लोन दे सकता है। बैंक से आसानी से लोन लेने के लिए नाबार्ड कंसल्टेंसी सर्विस की सहायता भी ली जा सकती है। कमाई नाबार्ड के मुताबिक एक स्वस्थ चूजा 16 सेकंड 18 रुपए में मिल जाता है, और ब्रायलर चूजा अच्छा व पौष्टिक आहार मिलने पर 40 दिन में 1 किलो हो जाता है, जबकि लेब्रिड के चूजे 4 सेकंड 5 महीने में अंडे देना शुरू कर देते हैं और औसतन 1.5 साल तक लगभग 300 अंडे देते हैं। नाबार्ड के मॉडल प्रोजेक्ट के मुताबिक ब्रायलर फार्मिंग में आप लगभग 70 लाख रुपए तक कमाई कर सकते हैं, जबकि आपका कुल खर्च 64 सेकंड 65 लाख रुपए तक हो सकता है, जिसमें चूजे की खरीद, दाना, दवाइयाँ, इंश्योरेंस, शेड का किराया, बिजली का बिल, ट्रांसपोर्टेशन आदि शामिल है। यानी कि आप 4 सेकंड 5 महीने में लगभग 15 लाख रुपए कमाई कर सकते हैं। अंडों से कमाई की बात काटो, यदि आप 10,000 मुर्गियों से ब्रायलर फार्मिंग का बिजनेस शुरू करते हैं तो आप पहले साल में लगभग 35 लाख रुपए का अंडे बेच सकते हैं। साथ ही 1 साल बाद मुर्गियों को चिकन के लिए बेच दिया जाता है। इससे लगभग 5 सेकंड 7 लाख रुपए की आमदनी होगी, जबकि कुल खर्च लगभग 25 सेकंड 28 लाख रुपए होगी, और साल भर में 12 सेकंड 15 लाख रुपए प्रॉफिट कमा सकते हैं। आगे के सालों में आपकी कैपिटल कॉस्ट कम हो जाती है। स्पेस की जरूरत। पोल्ट्री फार्मिंग के लिए स्पेस की खास जरूरत होती है। हालांकि यह जरूरी नहीं कि आप किसी विकसित इलाके में ही पोल्ट्री फार्मिंग करें, क्योंकि यह आपके लिए महंगा साबित हो सकता है। लेकिन इतना जरूर है कि पोल्ट्री फार्म शहर के निकट ही हो और वहां तक वाहनों का आना जाना आसान हो। कितने स्पेस की जरूरत पड़ेगी, यह इस बात पर निर्भर करता है कि आप कितनी मुर्गियों से अपना बिजनेस शुरू करना चाहते हैं। माना जाता है कि एक मुर्गी को कम से कम 1 वर्ग फुट की जरूरत पड़ती है, और यदि यह स्पेस 1.5 वर्ग फुट हो तो अंडों या चूजों के नुकसान की आशंका काफी कम हो जाती है। इसके अलावा फार्मिंग ऐसी जगह पर करनी चाहिए जहां बिजली का पर्याप्त इंतजाम होना चाहिए। उम्मीद करते हैं ये जानकारी आपके लिए उपयोगी रही होगी। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया आपका, और अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट खेतीबागवानी.com जरूर देखें, और ऐसे ही वीडियो के लिए हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, और इस वीडियो को लाइक कर कमेंट कर अपना सवाल जरूर पूछें। शुक्रिया आपका।